नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल ज्ञान सागर में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे पुरानी खांसी की अचूक दवा। आइए जानते हैं। मुलेठी का एक छोटा टुकड़ा तथा 2 काली मिर्च तथा मिश्री का एक छोटा टुकड़ा, इन तीनों को मुंह में रखकर दिन में 2-3 बार खाली पेट या खाने के बाद इसे चूसें। इससे पुरानी से पुरानी खांसी तथा गले की खराश तथा गला बैठना या स्वर भंग आदि में तत्काल एवं स्थायी लाभ होता है। दोस्तों, एक बार यह नुस्खा जरूर अपनाएं। यह बहुत ही कारगर और घरेलू तथा बहुत ही आसान नुस्खा है। दोस्तों, अगर यह नुस्खा हमारा आपको अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और हाँ, हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।